हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको माउनो AU400 माइक्रोफोन का अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ। साथ ही उसका साउंड क्वालिटी कैसी है और नॉइज़ कैंसलेशन है या नहीं वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। आज ही फ्लिपकार्ट से मुझे ये डिलीवर हुआ है और आज मैं आपको बताने वाला हूँ। और इससे पहले मैं बता देता हूँ कि मुझे ये पड़ा है 325 रुपीज़ की। इसकी प्राइस ऊपर नीचे होते रहती है, तो आप चेक करते रहना ऑफ़र को। तो चलिए शुरू करते हैं हम। देख सकते हैं यहाँ से बिल दिया गया है, इनवॉइस दिया गया है। और फ्लिपकार्ट का पैकेजिंग आप देख सकते हैं, अंदर कुछ भी नहीं दिया है, मतलब डैमेज होने की पूरी चांसेस है। छोटा सा डब्बा निकला है माउनो। तो माइक्रोफोन का हम देखते हैं क्या क्या स्पेसिफिकेशन है और फीचर भी है। आप देख सकते हैं इसका फीचर में लिखा है लो हैंडलिंग नॉइज़ है। तो हम देखते हैं इसमें नॉइज़ कैंसलेशन है या नहीं, या फिर पूरी तरह से ये आपको पूरा नॉइज़ दिखा रहा है। तो डब्बा तो यहाँ पर पैक तो नहीं है, देख सकते हैं कहीं भी पैक नहीं है, यहाँ से भी पैक नहीं है। मेड इन चाइना। चलिए हम खोलते हैं। अंदर से एक पाउच निकला है, माउनो ब्रांड का लोगो भी लगा हुआ है। पाउच तो बहुत खूबसूरत है। इसको साइड में रखते हैं। और एक कार्ड दिया हुआ है स्पेसिफिकेशन का, देख सकते हैं। कार्ड बहुत छोटा है, शुरू करते ही ख़त्म हो जा रहा है। प्लस में इसमें दिखाया गया है कि हाउ टू यूज़ माइक्रोफोन। आप मोबाइल में इसमें लगा सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। प्लस में ये एक ओमनी डायरेक्शन माइक्रोफोन है, तो चारों तरफ से ये कैप्चर करेगा। साथ में क्लिप भी दिया गया है, 3.5 mm का आपका प्लग भी दिया गया है, 2 मीटर का केबल दिया गया है। केबल आपका ज़्यादा लंबा नहीं है, 2 मीटर काफ़ी होता है। अगर आप मोबाइल को ज़्यादा दूर रख के यूज़ नहीं कर रहे हैं तो काफ़ी है। प्लस में इसके अंदर से एक और कार्ड निकला है जिसमें लिखा है नीड मोर हेल्प। तो उसमें आपका सर्विस का दिया हुआ है कि आप जीमेल में या फिर इसका वेबसाइट में मैसेज वगैरह कर सकते हैं। प्लस में इधर से देख सकते हैं कि इसका बारकोड दिया गया है, इसको स्कैन करेंगे तो आपको टोटल पूरा आपको डिटेल मिल जाएगा उसमें। तो इन्हें हटाते हैं साइड में, देखते हैं डायरेक्ट हम पाउच खोलते हैं क्या निकलता है। उम्मीद है कुछ अच्छा ही निकलेगा। देख सकते हैं पाउच से एक माइक्रोफोन निकला हुआ है, क्लिप निकला हुआ है जिसे आप लगा के यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी हार्ड है क्लिप, बहुत ज़्यादा हार्ड लग रहा है हमको। और आप देख सकते हैं 3.5 mm का जैक भी है, तो इसको मोबाइल में यूज़ आप आसानी से कर सकते हैं। और ये गोल्ड प्लेटेड नहीं है, ये गोल्ड प्लेटेड नहीं है और इसमें लगा हुआ पहले से है। इसको उतार के देखते हैं, काफ़ी टाइट है। अंदर देखते हैं और क्या है। अंदर एक और क्लिप निकला है, आप देख सकते हैं इसके साथ 2 क्लिप दिया है टोटल। और एक अलग से दिया हुआ है एम्पलीफायर के लिए, आप यूज़ कर सकते हैं इसको। इसमें गोल्ड प्लेटेड है ये। और कुछ है अंदर,
और एक कुछ निकला हुआ है। ये मॉइस्चराइजर एब्जॉर्बर है जिसको दिया जाता है डब्बे में पैक करने के साथ, ताकि क्या है ज़्यादा दिन रहने के बाद वो मॉइस्चराइज ना हो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी चीज़ें निकली हुई हैं। सब एक पाउच मिला है आपको और 2 क्लिप और एक माइक्रोफोन है जिसकी वायर 2 मीटर दी हुई है। साथ ही में एक अलग से जैक दिया हुआ है। तो चलिए हम माइक्रोफोन को टेस्ट करते हैं। अभी अब तक जो आप सुन रहे हैं, अब तक जो मेरी साउंड सुन रहे हैं, आप जो आवाज़ सुन रहे हैं मेरा, वो आपका माइक्रोफोन किसी भी माइक्रोफोन का नहीं है, किसी भी माइक की नहीं है। ये डायरेक्ट मेरे मोबाइल से साउंड आ रहा है। तो आप साउंड क्वालिटी का पता कर सकते हैं। इसके बाद जो मैं बोलूँगा वो आपका माइक्रोफोन का रहेगा। मैंने वायर को थोड़ा खोल दिया है अब थोड़ा सा लेंथ दिखाने के लिए। तो देख सकते हैं और इसमें वायर ज़्यादा कोई ख़ास लंबा नहीं है। आप अगर दोनों बाँह फैलाएंगे तो बस उतने ही में है। और क्वालिटी तो काफ़ी चीप लग रही है मुझे। इसमें प्लास्टिक यूज़ किया गया है, देख सकते हैं। प्लस में क्लिप लगा के मैं दिखा देता हूँ। ये क्लिप जो लगेगा आप देख सकते हैं, ये वायर में नहीं लगेगा, बल्कि आप यहाँ से थोड़ा सा आगे करेंगे, बस हल्का सा आगे पुश कीजिए इसको और ये आपका लग गया। थोड़ा सा आप प्रेस करके इसको दबा दीजिए ताकि अच्छे से लग जाए। बस एक बार कंफर्म कर लीजिए। तो देख लीजिए ये क्लिप लग गया है और आप इसको फंसा सकते हैं। और अब आगे मैं जो बोलूँगा वो आपका साउंड आएगा माइक्रोफोन से आएगा। तो आप बताना कि माउनो का जो साउंड क्वालिटी है वो कैसा है। प्लस में मैं अपना भी रिव्यू बताऊंगा कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, अच्छी है या नहीं, ये आपको लेनी चाहिए या नहीं। हेलो, माइक टेस्टिंग, क्या आपको आवाज़ आ रही है इसकी? आप बताएंगे कि आवाज़ इसकी कैसी आ रही है, पहले से बेहतर आ रही है या नहीं आ रही है। मैं इसको माउथ के सामने नहीं रखा हूँ, थोड़ा सा डिस्टेंस में है। मैं इसको कॉलर में ही लगाया हूँ और आप बता सकते हैं साउंड सुन के। और जहाँ मैं पे हूँ वहाँ काफ़ी नॉइज़ भी है, बहुत सारा नॉइज़ है, अगल बगल से आता है। तो इससे आप साउंड की क्वालिटी आप चेक कर सकते हैं कि कैसी है साउंड की क्वालिटी, ठीक है या नहीं। तो आप साउंड मेरे सुन रहे हैं तो बता सकते हैं कि क्या नॉइज़ आ रही है या नहीं। इसके बाद मैं आपको अपना भी रिव्यू बताऊंगा, क्योंकि मेरा रिव्यू बताने से पहले मुझे तो सुनना पड़ेगा कि आखिर में एक्चुअली मेरे साउंड जो रिकॉर्ड हुई है वो कैसे रिकॉर्ड हुई है। तो मैं रिव्यू के बाद ही बताऊंगा कि आपको ये ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए, या फिर इससे थोड़े से और पैसे लगा के इससे थोड़े से महंगे ख़रीदने चाहिए, या फिर एक सस्ते वाले भी आ जाते हैं, 100 रुपये वाले आ जाते हैं, बिल्कुल वैसी साउंड क्वालिटी है। या फिर वाकई में ये जो माउनो जो ब्रांड है, जो अपनी बताता है कि माइक्रोफोन में हम बेस्ट देते हैं, तो वो वाकई में बेस्ट है या नहीं है। तो चलिए थोड़ा सा मैं भी अपनी साउंड सुन लेता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ आपको अपना रिव्यू।